तो गुड मॉर्निंग गाइस। इतना काम कर दिया था हमने कल शाम तक के लिए। अब आज और करेंगे। ऊपर गटर भी डाल दिया है इसमें। काफ़ी काम है अभी करने को। और अभी पीछे बचे हमारे पास 6 दिन और, 6 नहीं 4 दिन बचे हैं। 11 तारीख हो गई है, 15 को तो एक दिन पीछे चला गई थी ज़िंदगी। चलो कोई बात नहीं, अभी वो काफ़ी कम है। चलो करते हैं, देखते हैं क्या होता है।